क्या सच में शिव को काट कर देखेंगे तो उसके अंदर से मोती निकलता है। लेकिन इस लड़का को इस वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता है, इसलिए वह भी एक शिव को अपने घर पर मंगा लेता है और लड़का शिव को पैकेट से निकलने लगता है और निकालने के बाद लड़का अपने दोनों हाथों पर ग्लव्स को पहनने लगता है और पहनने के बाद लड़का एक छुरी को लेकर शिव को काटने लगता है। लेकिन दोस्तों, आप देखने की बड़ी ये है, क्या सच में शिव के अंदर से मोती निकलेगा या नहीं। लेकिन उसे देखने से पहले आप लोग अनजान लड़कियों के शॉर्ट्स पर तो खूब भर भर के लाइक सब्सक्राइब करते हो, लेकिन देखता हूँ कौन आज अपनी प्यारी माँ के लिए इस वीडियो पर एक लाइक एंड सब्सक्राइब करता है। और एक बात, आप जैसे ही वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके रीमिक्स बटन पर क्लिक करके यूज दिस साउंड पर दबा कर रखोगे तो कुछ ऐसा मैजिक होगा जो दिखने में बहुत ही अमेजिंग होगा। अबे यार, ये क्या सच में तो शिव के अंदर से मोती निकलता है? मतलब गजब यार।